ભારતીય પરીક્ષાઓમાંની એક સૌથી પડકારજનક પરીક્ષા જેઈ મેઇન્સ બે હજાર પચીસ ફેઝ ટુના પરિણામો આજે જાહેર થયા છે જેમાં આકાશ ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ગુજરાતના એસીથી વધુ વિદ્યાર્થીઓએ નવ્વાણું ટકા અને તેથી વધુ સ્કોર મેળવી સિદ્ધિ હાંસલ કરી છે ભારતીય ટેકનિકલ સંસ્થાઓ આઈઆઈટીમાં પ્રવેશ મેળવવા માટે જે ઈ એડવાન્સની પરીક્ષા આપવી પડે છે જ્યારે બે સત્રોમાં યોજાતી જે ઈ મેઇન્સની પરીક્ષામાં સારા ક્રમાંક મેળવવાથી રાષ્ટ્રીય ટેકનિકલ સંસ્થાઓ એનઆઈટીઝ અને અન્ય કેન્દ્ર સરકારની સહાયતા પ્રાપ્ત એન્જિનિયરિંગ કોલેજોમાં પ્રવેશ શક્ય બને છે જેઈ મેઇન્સની પરીક્ષા આપ્યા બાદ વધુ સારું પ્રદર્શન કરવા વિદ્યાર્થી જેઈ એડવાન્સની પરીક્ષા આપવા માટે પણ યોગ્યતા પામે છે બે સત્રોમાં યોજાતી જે ઈ પરીક્ષામાં આજે બીજા સત્રના પરિણામો જાહેર થયા હતા જેમાં આકાશ એજ્યુકેશન સર્વિસીસ લિમિટેડમાં અભ્યાસ કરતા વિદ્યાર્થીઓ પૈકી એસીથી વધુ વિદ્યાર્થીઓએ સ્કોર પ્રાપ્ત કર્યો હતો ઓલ ઇન્ડિયા રેન્કિંગમાં લઈને સુધી વિદ્યાર્થીઓએ રેન્ક મેળવતા આજે તેઓને આકાશ એજ્યુકેશન લિમિટેડના ચીફ એકેડેમિક અને બિઝનેસ હેડ ડોક્ટર એચ આર રાવ તેમજ ટીમ દ્વારા શુભેચ્છાઓ પાઠવવામાં આવી હતી તો બરોડા સિટી સે બહોત ਹੀ 68 टोटल क्वालिफाई किए हैं और दिस इज वन एट आउट ऑफ वन एटी स्टूडेंट्स तो हर तीन में से एक बच्चा लगभग इस एग्जाम में क्वालिफाई बड़ौदा से किया है आ, ये जो बच्चे हैं अभी ये आगे जाके जेई एडवांस का एग्जाम लिखने वाले हैं और ये एग्जाम 18 मई को होने वाला है तो इसके लिए आकाश इंस्टीट्यूट ने ऑलरेडी उनका एक फाइनल टेस्ट सीरीज उसका डिस्कशन और इनबिक्ट के थ्रू एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है क्रैश कोर्स के लिए और हम उनकी सफलता के लिए पूरी तरह से कार्यरत हैं देखिए ऐसे बच्चे जो जो हैं हैं अभी से ही शुरुआत करें बिकॉज ये जो होते फाउंडेशन ईयर्स कहलाते हैं जिनका फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग होता है उनका ओवर अगर सुपर स्ट्रक्चर की बात करें तो वो भी अच्छा ही होगा तो आई वुड से कि जो कंसेप्ट हैं उन पर क्लैरिटी रखें और अभी से ही जो एलेवन 11, ट्वेल्थ 11 के जो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उसके लिए शुरुआत तैयारी जो है वो उसी हिसाब से शुरू करते हैं आकाश ने जो प्लेटफॉर्म दिया है और जो सालों से हमारे टीचर्स तो हमें गाइडेंस देते थे और यानी जब भी हम किसी सपोज कोई टेस्ट हुआ और उसमें हम कम आए और मार्क्स कम आ जाए और उससे बहुत डीमोटिवेशन होता है खो जाते हैं बच्चे इसमें कि अब क्या होगा आगे तो उस वक्त में जो टीचर्स हैं तब हमारा बहुत सपोर्ट किया था उन्होंने पूरे दो साल और टेंथ में तो मुझे पता भी नहीं था कि जेई क्या होता है और वो तो टेंथ के एंडिंग तक मैं टेंथ से हुआ काश में तो टेंथ के एंडिंग तक जो फाउंडेशन बैच थी उन्होंने मुझे इससे जान करवाई जेई से कि जेई होता क्या है तो मैंने सोचा कि जेई की एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करना चाहिए फिर दो साल जो कंटिन्यूस मटेरियल्स दिए थे हमें और जो टेस्ट सीरीज़ होती थी उनकी जो वो रेलिवेंट थी बहुत कि जो एग्ज़ाम में आना है उसके जैसी ही थी तो उसकी वजह से जब एक्चुअल जेई दिया तब हमें जेई आसान लगा जो मैंने दिया था वो जेई आसान लगा आकाश के टेस्ट से तो इसलिए जो दो साल कंसिस्टेंटली उन्होंने जो गाइडेंस दिया है वो मेन रीजन है मैं अगर जो नॉर्मल टेस्ट थे जब आकाश होता था उस दिन मैं ट्वेल्थ में तो पूरे दिन यहाँ पे आके बैठता था तो यहाँ पे मेरी आठ घंटे पढ़ाई होती थी और घर जाके फिर और तीन चार घंटे तो बारह घंटे ग्यारह से बारह घंटे तक 12 में और 11 में भी जब आकाश होता था तब 6 घंटे यहाँ पे आता था और बाकी के 8 घंटे द 8 घंटे नहीं 6 घंटे घर पे तो हमारा नाम भीत कुमार भीमरकुमार तेड़ा छह हरा जे इंटेंस 250 का 99.7 परसेंट काली छह हमने उन आनुष्रे हमारे माता पिता हमारे गुरु आकाश सिंह जोड़ना हमने हमारा सर्च जे

मारे विचार से क्यों आईडी मद्रास में एडमिशन लेते हैं मेरा हाल बदला चुका हूं मोबाइल में रहते हैं कौन कितना कलाक बहुत कितना कलाक मोबाइल यूज हूं आश्रय अगर कलाक बहुत तो मैं मोबाइल तो और तो करना सब्सक्राइब करो फैक्ट फंड न्यूज चैनल ने और YouTube पर बेल आइकन दबावी समाचारों ने तमाम अपडेट मेलवो